आइए जानते हैं इंसानों और जानवरों के दांतों में क्या डिफरेंस होता है। देखो, इंसानों और जानवरों के दांतों में मेन डिफरेंस उनकी डाइट, दांत का साइज और कितने हैं। जहां इंसानों के दांत ओमनीमोरस यानी सब कुछ खाने वाले, मील जैसे मांस और पौधे को चबाने और बोलने के लिए बने हैं, वहीं जानवरों के दांत उनके अलग डाइट के अकॉर्डिंग होते हैं। जैसे मांसाहारी के नुकीले और शाकाहारी के चपटे, और उनकी संख्या के अकॉर्डिंग अलग होते हैं। जैसे कुत्ते के 42 दांत होते हैं और इंसान के 32 दांत होते हैं। और ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए सिर्फ एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।